ਆਪਾਂ ਦੋਵੇਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਬਣ ਕੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਰ ਯਾਦ ਰੱਖੀਂ, ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਸੋਚ ਸੋਚੇਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੀ ਸਲਾਹ ਜ਼ਰੂਰ ਲਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਬੀਜੀ, ਪੱਕਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਹਾਂ ਕਹਿਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਹੁਣ ਸੀਰਤ ਤੇ ਕੀ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸੂਟ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਬਸ ਬੀਜੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਦੋਵੇਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ 'ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਓ, ਇਸ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਨਾ ਆਪਾਂ ਇਸ ਘਰ ਤੋਂ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਹੀ ਸਾਹ ਲਵਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਚੱਲਦਾ ਬੀਜੀ। ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ ਜਿਮੀ, ਤੇਰੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਨੂੰ ਬਦਲਣਾ ਇੰਨਾ ਆਸਾਨ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੈਂ ਜੇ ਸੀਰਤ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਕਰਕੇ ਬਦਲਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਭੈੜੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਕੀਮ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਕੇ ਤੇਰੇ ਪਾਸੇ ਆ ਖੜੀ ਹੋਈ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਂ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਸਕਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੁਝ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਭੈੜਾ ਉਸ ਬੱਚੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾ ਕਰੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁਸੀਬਤ 'ਚ ਫਸੇ। ਪਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਦੋਵੇਂ ਬੱਚੇ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕ ਸਾਥ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਭਰੋਸਾ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਸੀਰਤ ਜਿੰਮੀ ਲਈ ਬਣੀ ਹੈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਜਿੰਮੀ ਸੀਰਤ ਲਈ ਹੀ ਬਣਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਮਲ, ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਧੀ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ 'ਚ ਲੰਘ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚੁਣੌਤੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਉਸਨੂੰ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਉਸਨੂੰ ਲੰਘਣਾ ਜੀ ਹੋਰ। ਆਹੋ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਾਡੀ ਧੀ ਨਵੇਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤਾਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਹੀ ਨਾ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਸੀਰਤ ਇਹ ਸਭ ਕਿੱਦਾਂ ਸੰਭਾਲ ਪਾਵੇਗੀ? ਹਾਂ ਕਮਲ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਘਰ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ ਸੀਰਤ 'ਤੇ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਪਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਕਰਦੀ ਵੀ ਗਲਤੀ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ। ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਹੁਣ ਉਹਦਾ ਘਰ ਸੰਭਾਲਣ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਗਲਤੀਆਂ ਕਰੇਗੀ ਅਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਿੱਖ ਵੀ ਤੇ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਮਲ, ਤੂੰ ਛੋਟੀ ਦੇ ਮਿੰਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸਮਾਨ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਬੀਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਚਲੇ ਜਾਈਏ। ਯਾਰ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਉਸ ਪਿੰਡ ਵਾਪਸ, ਉਹ ਵੀ ਇੰਨੀ ਛੇਤੀ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ, ਹੁਣ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪਊਗਾ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ। ਬੀਜੀ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸੀਰਤ ਤੋਂ ਰਸੋਈ 'ਚ ਕੁਛ ਮਿੱਠਾ ਬਣਵਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਗੁਨ ਵੀ ਹੋ ਜੂਗਾ ਰਸੋਈ 'ਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਨਾਲੇ ਸਾਰੇ ਆਏ ਵੀ ਹੋਏ ਆ, ਸਭ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਵੀ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਵਾਹ ਸ਼ਨੋ, ਅੱਜ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਧੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ, ਠੀਕ ਕਿਹਾ ਤੂੰ। ਆਪਾਂ ਸੀਰਤ ਤੋਂ ਨਾ ਸ਼ਾਮੀ ਕੜਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਕੜਾਹ? ਬੀਜੀ, ਕੜਾਹ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ। ਸੀਰਤ, ਜਲਦੀ ਬਣਾ। ਨਹੀਂ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਨਹੀਂ ਮਿੰਟੀਏ, ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਧੀ ਦੇ ਸਹੁਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਹੱਥ ਦਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਮਿੱਠਾ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਸੀਰਤ ਪੁੱਤਰ, ਆ ਲੈ। ਪਰ ਮੰਮੀ, ਆ ਸਭ ਕੀ? ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੱਪੜੇ ਤੇ ਗਹਿਣੇ? ਪੁੱਤਰ, ਅੱਜ ਸ਼ਾਮੀ ਮਿੱਠਾ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਆਈ ਕੱਪੜੇ ਪਾਈ। ਇਹ ਨੂੰਹ ਦਾ ਹੱਕ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਸੱਸ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਪੁੱਤਰ। ਆ ਹੱਕ ਤੇ ਸਾਡੀ ਪੰਮੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਜਤਾਉਂਦੀ ਆਈ ਹੈ। ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕੋਈ ਫਰਜ਼ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਐ ਲੈ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਢਵਾ ਕੇ ਰੱਖਤਾ ਸੀ। ਕੜਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਬਣਾ ਤਾਂ ਲੇਂਗੀ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ,
मम्मी ने सिखाया है। सुको पिंड दे कीर्तन विच मैं ही बनांदी सी कड़ा। चल वधिया, मेरी लोड ता नहीं? नहीं नहीं नहीं, कोई लोड नहीं। बस इन्ना दस तू कि किन्ना कर बनाना है कड़ा? ओ पुत्र, मीठा तो कोई खांदा नहीं साडे घर च। बस मासा को टेस्ट कर लेंगे। बस थोड़ा जा बना ली, एक कटोरी जिन्ना है। बस एक कटोरी? मैं ते कढ़ाई भर के बना सकदी हां। ओ पुत्र, जदों आपां कर कीर्तन करावांगे ना, फिर तो कढ़ाई भर के कड़ा बनवाऊंगी। बोलन दी लोड नहीं पाऊंगी थोनू। चलो हुण मैं बना लेनी हां। स्वाद जा बनाई, बिल्कुल अपनी जवान वर्गा मीठा। हां जी। शामी पूरा कर आऊगा, तेनू बनाऊगी इकोली हलवा। एक बारी होर बेइज्जती होगी सीरत दी, उदो आऊगा मजा। मैनू तो पिक्चर वेखन की लोड़ ही नहीं, मैं तो आप ही घर चन्ना एंटरटेनमेंट बना लैनी हाँ। मैं चलती हूँ पुत्र। हाँ जी। आज बिगाड़ेगा मैं सीरत आंटी का कड़ा। आंटी हूं आऊगा तेन मजा। ओ यार, मामा जी कहने भूल गया कि मीडिया वाले बुला लेना, विआह दी बाद दी रस्मां भी तो कर करनी सी। सैकटरी भी नहीं ना मेरे को, इन्ना वड्डा सुपरस्टार, एक एक सैकटरी नहीं है। दसो पता नहीं सैकटरी का स्यापा कदों मुकेगा। मैं बुलाए ने तुहाडे लई रिपोर्टर्स, ते नाले जीजू मैनू पता सी आ विआह दी रस्मां च ना तुसी भुल जाओगे, इस करके मैं रिपोर्टर्स पहले बुला लेने। ते जीजू न्यूज चैनल से चुनाव ले थोड़ी बाइट्स, ओदा भी इंतजाम ना मैं पहले ही कर लिया है, तुसी टेंशन ना लो। वाह मिंटी, तू तो गल कहन तो पहले ही समझ गई, थैंक यू। जीजू स्मार्ट कुड़िया नू ना कुछ कहन दी लोट नहीं हुंदी, ते नाले मैं तो हमेशा तैयार रहनी हां सारिया दी मदद करन नू। हां गुरप्रीत, ओ यार तेनू किन्ने दिनां दा इक काम कहा होया, ओ सानू जिमी लई इक सैकटरी चाहीदी है। हां ओ रहन दिया कर यार तू, ओ तू जिन्नियां भी कैंडीडेट भेजियां सी ना इंटरव्यू लई, किसे नू अंग्रेजी नहीं बोलनी आउंदी सी, कोई बारहवीं फेल सी, किसे नू कोई काम नहीं करना आउंदा सी। सानू तां इहो जी कुड़ी चाहीदी है जिमी लई, जिहड़ी ओहदे सुभाअ नू समझे, ओहदे गुस्से नू समझे, ओहदे गुस्से दे हिसाब नाल काम कर सके। हां ओ मेरा थोड़ा जिहा काम घट जूगा, बस होर की है। ओ यार मैं कदी दिल्ली जाना हुंदा, कदे बॉम्बे जाना हुंदा, कदे चंडीगढ़। हाँ वधिया दी सैकटरी पेज जिम्मी लई, हुण समझाया तू। चल ठीक है, चंगा मेरा फोन आ रहा। हेलो, हाँ जी। अच्छा मतलब जेडी जीजू लई नवी सैकटरी लभी जा रही है। यार मेरा भी कॉलेज मुक गया, मैनू भी तो नौकरी दी जरूरत है। मैं बन सकती हूँ जेडी जीजू की पर्सनल सेक्रेटरी? यार फिर तो मैं रुक जाऊंगी। हाय रब्बा, तुसी तो कितना सोना आइडिया पाता है मेरे दिमाग च। पर यार सोचने वाली गल हुन आ है कि मैं जेडी जीजू की पर्सनल सेक्रेटरी बनांगी कितना। सोच मिंट के सोच। जिम्मी पुत्र। अच्छा जीजू मैं ना चलती हूँ। हाँ जी। हाँ जी पुत्र जी, आज का प्लान की है भला? आज सीरत की पहली रसोई है, तो उन्हें कड़ा बनाना शगन के तौर पर, तो मेरे पुत्र ने कोई ना कोई तो गड़बड़ करनी है, मैं पता है। ताई पूछ रही हूँ की प्लान है। बीजी प्लान तो है मेरा, मैं सोचता पाया कि सीरत आंटी का ना कड़ा बिगाड़ना, वो बेइज्जती हो गई थी। पुत्र प्लान तो तेरा बहुत वधिया है, पर मैं सुनया है मीडिया ने भी आना है अपने रिपोर्टरां दे नाल। हाँ जी हाँ जी, हो रही थी कि मीडिया के सामने बेइज्जती हो गई ना आंटी की, तो होर मजा आऊगा। हो अच्छा क्यों है बीजी, आइडिया चंगा नहीं लगे थानू? नहीं आइडिया तो माड़ा नहीं है, पर मैं सोचती पई हाँ वो पिछली बार वांग ना हो जाए, वो रिसेप्शनिस्ट वाला बखेड़ा, गलती सीरत दी सी तो बदनामी तेरी हो गई,
किते इस बारी भी उवें ही ना हो जाए। ऐतके भी गलती तू किते सीरत तो ना कराए तो बदनामी तेरी हो जाए। मीडिया का तो तेनू पता ही है, उन्हें यह थोड़ा कहना है कि सीरत ने कड़ाह माड़ा बनाया। उन्हें कहना है जेडी दी वोटी ने माड़ा कड़ाह बनाया। मैं तो गल सोची नहीं बीजी, गल तो तुसे बिल्कुल ठीक कह रहे हो। तेनू ना जिम्मी उदों काम बिगाड़ने चाहिए है जदों गल घर दी होवे, जिवें तू मूँह विखाई वाली रस्म च कीता सी। हुण तो अज दी रस्म भुगतन दे, रहन दे, ठीक है? आराम ना कड़ा बना दे उन्हों। हाँ जी, कहते तुसी ठीक रहे हो बिल्कुल। ठीक है, सीरत आंटी नूं ना कल वेख दे। मैनूं वी आही लगता पुत्तर। चलो ठीक है बीजी, मैं आंदा हुणे। हुण तू वेखदा जा पुत्तर, मैं किवें अपनी सीरत नूं बचाउनी आ। नानी आ तेरी, याद रखी। तो वेखो बिच बजती जाती है। ओहो कितनी देर हो गई आ, हम ना छेती छेती तैयार होके जानी आ ते कॉलेज से कड़ा पा लेनी आ। बस बस मम्मी हो गया त्यार सारा। सीरत पुत्र एक प्रॉब्लम हो गई है। क्यों हो गया मम्मी? ओ पुत्र बीजी ने ना रिश्तेदार बुला रहे हैं। वैसे तो ये रस्म पुत्र घरदियां च होंदी है, पर बीजी ने सोचा कि साड़ी नू पहली बारी कुछ रसोई च बना रही है, इसलिए उन्होंने रिश्तेदारा नू बुला लिया। पर पुत्र तू तो बहुत थोड़ा जा कड़ा बनाया, हुण की होगा? हाँ पुत्र तू तो इन्ना थोड़ा कड़ाह बनाया, शन्नो दीदी हुण की होगा? पुत्र मैं भी परेशान हाँ, यही सोचती पई हाँ बाहर इन्ने रिश्तेदार ते मीडिया वाले आए हुए ने ते तू उन्हां वास्ते इन्नी छेती कड़ाह बनाएगी किद्दां? तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा कि हुण की करिए? जे सच्ची इन्ने रिश्तेदार आ गए ने ते कड़ाह ते थोड़ा ही रह जाणा है, हुण असीं की करांगे मम्मी? अच्छा पुत्र तू फिक्र ना कर, मैं हुने जाके बीजी ना गल कर दी, उन्हां नू कहनी हां कि हुण कुछ नहीं हो सकता। नहीं नहीं मम्मी रहन दो, मैं ना होर कड़ा बना लेनी हां। और नहीं नहीं पुत्र तेरे नाल नाल ढिल्लो परिवार की इज्जत का भी सवाल है, नाले छेती छेती चीज किद्दां बनती है ये तो तैनू भी पता है। नहीं नहीं रहन दे, हुण नहीं कुछ हो सकता, नाले हुण तां कड़ा बनाने लई घर दे विच समान भी है नहीं, वह भी मंगवाना पौगा, उस पर भी टाइम जाऊगा, लोगों ने तो बाहर जाके मेने मारने शुरू कर देने ने, तो मीडिया वाले ने तो जिम्मी के खिलाफ कोई ना कोई भरना चाहिए कुछ ना कुछ लिखन का। नाले हुण कड़ा मिठा नहीं लगना, मीडिया वाले ने मसाले ला ला के ऐदा खबर छापनिया ने ना कि सोचा भी नहीं होना तू, हुण नहीं कुछ हो सकता। इसलिए मैं कह रही हाँ कि बीजी ना गल कर दी जाके, स्यापा तो पै ही गया, हुण जो होए सो होए, और नहीं मैं चल पम्मी। हाँ जी दीदी। पर अमा वो हीरो दा स्टाफ है ना तिखा होना चाहिए, जे बंदे ने फिल्म लाइन च कामयाब होना है तो बंदा मूंह दा भोला ते दिल च बंब दा गोला होना चाहिए। ओ वेख जिम्मी दी साली शक्लो किन्नी भोली लगती है पर दिल तो बंदूक की गोली है, ये कुड़ी जरूर कामयाब हो फिल्म लाइन च, देखता जा ये तो सिख्या कर तू। आ देख ये जो साढ़े को आया सी भोला जहा हुंदा सीगा,
नक वगदा सी इहदा इहनू खास खा के इन्ना ट्रेन करता। हां जी मेरा दिल बहुत घबरा रहा है किते कोई गड़बड़ ना हो जाए। वेखो जी मीडिया भी है इत्थे सीरत दी किते बेइज्जती ना हो जाए। कमल एवी टेंशन ना ले कुछ नहीं होना हुणे वेखी तू सीरत ने इन्ना स्वाद मिठा बनाना है ना सारिया ने उंगलियां चढ़ते रह जाना। एक्सक्यूज मी सर सर वैसे तो तुहानू कुछ पूछने की जरूरत नहीं क्योंकि तुहाडी वोटी सीरत ते तुहाडे विच जो रिलेशन है ना वो तो सानू साफ साफ नजर आ रहा है। वेखा साडे सामने ड्रामे करदा है सीरत ए सीरत ओ सब दिखदा पिया काका उद्दा तेरा फुल और रोमांस चली जांदा है। एक्सक्यूज मी की बकवास है है अच्छा बकवास मैं कर रहा हूं आ लिपस्टिक ते निशान वेख आ देख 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 जरा एक तू आया हूं वेखी किद्दा गर्मा गर्म खबरां बनदियां तेरे ते लिपस्टिक जरूर है सीरत ने ना आज जान बुझ के किता है। मैं दसांगा सांटी छड़ा गनी है। एक्सक्यूज मी सर इनू बस ना बस माड़ी जी माचिस दिखा दो आगे आप ही बना लेंदा है। और पुत्र ठीक हो तुसी हां जी ये साडे शन्नू दीदी ने ये अपनी नवी फिल्म दे प्रोड्यूसर ने दोनों पार्टनर रहे। सत श्री अकाल जी। एक मिनट दीदी। हाय दीदी सौ मुल्तानी मिट्टी दी अंदर की चल रहा है। ओ पम्मीए जो भी हो रहा ना सब बहुत वधिया हो रहा है। हुण देखी बेचारी सीरत इन्नी कु कोली च मासा जकड़ा लेके आएगी नाले फिर आएगा बेइज्जती दा मजा नाले पम्मीए हुण मेरी नूरानी नू बचाऊगा कौन। पर पम्मीए की मतलब कुछ नहीं पीजी असी बस एवें गल्ला कर रहे सी। पम्मी तू दस की गल है। बीजी असल च गल है कि सीरत नू ना अंदाजा ही नहीं सी कि अंदर इन्ने सारे लोग होणगे उन्हें बेचारी ने तो एक कोली कड़ा बनाया ते पर ओ ते इन्नी परेशान है कि हुण की करेगी ओ। की करा आटा हैगा चीनी भी हैगी है ड्राई फ्रूट्स भी हैगे ने थोड़ा बहुत कड़ा तो बन ही सकता है जब तक मम्मी बीजी नाल गल करके आते ने तद तक थोड़ा जिहा बना लैनी हाँ कुछ ना बनाने तो बेटर ही है। खुशबू तो बड़ी वधिया आ रही है। ओ मेरी बीबी ती कड़ा जो बना रही है। आ की तू रो रही है क्यों है पुत्र क्यों रो रही है। देख पुत्र तू तो मेरी शेरनी थी है रोना छड़ ते मैंने दस की होया। बीजी ओ कड़ा ते थोड़ा जिहा ही बनया है बाहर ते इन्ने सारे लोग आ गए ने मैं की करांगी। बस इन्नी जी गल पिछे रो रही है। नाले पुत्र आपा केड़ा कड़ा नाल परौणिया दा ढिड भरना वो तो शगन हुंदा है ना रसम वास्ते बनवाया ते मैं बाहर जाके परौणियां नूं कह देना कि जेड़ा साडी धी सीरत ने बनाया ना कड़ा वो आपां गुरु घर भेज दिता है बाबा जी ने भोग लगन लई एवें नहीं चिंता करी दी। निक्कियां निक्कियां गल्लां तों टेंशन बीजी तुसीं इह सारा कुछ मैनूं बचाउण लई कह रहे हो ना। तैनूं तां पता ही है पुत्तर मैं तेरे लई कुछ भी कर सकदी हाँ एवें बहुता सोचीदा नहीं हुंदा। रह गई परौणियां दी गल तां उन्होंने तां चार गल्लां करनियां ही आ अज करनगे कल फिर तेरे न्याणियां दे विआह ते बुलाया ना ते मूंह चक के आ जाणा
तू है भी बीजी मेरी चंगी थी तू तो शेरनी है मेरी इनिया निके निके गल्ला च घबराने वाली तो तू नहीं चल अखा पूंज ते मुंह धो जाके एवी रो के मेनू ना रवा दे मैं रोंदी हुई बहुत भैड़ी लगती हाँ चल हुण तू आ जा कड़ा लेके मैं चलती हूँ ठीक शुक्र है बाबा जी